गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम खुशबू। टाइटल देख के आपने तो पता लगा ही लिया होगा कि वीडियो किस चीज़ पे है। तो आज मैं हेयर क्रीम करने वाली हूँ विदाउट एनी हीट, विदाउट एनी हेयर डैमेज। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं हेयर क्रीम करने वाली हूँ जिसके लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत है। हेयर कॉम्ब, सेकेंड ये छोटू छोटू सा इलास्टिक, देन ये प्लेन वाटर वाली स्प्रे बॉटल। आपके घर में कोई सा भी स्प्रे बॉटल हो उसमें आप प्लेन वाटर फिल कर लो। तो चलो हेयर क्लिप करते हैं। पहले हम कॉम्ब की हेल्प से सारे टेंकल को रिमूव कर लेंगे अच्छे से। मैंने सारे टेंकल को रिमूव कर लिया। देन स्प्रे बॉटल लेंगे और अपने बालों को गीला करेंगे स्प्रे की मदद से। ये हम स्प्रे इसलिए करते हैं बालों को गीला, जो हम ब्रेड बनाते हैं ना वो अच्छे से बने और रिजल्ट अच्छा आए। देन हम छोटू सा सेक्शन लेंगे और इन बालों को गूंथेंगे, चुटिया बनाएंगे। और चुटिया ना टाइट टाइट बनानी है, लूज लूज नहीं बनानी है। टाइट टाइट बनाएंगे तो ग्रिप अच्छे से होगा। तो हम टाइट टाइट बनाएंगे, चुटिया टाइट टाइट करेंगे। मैं टाइट टाइट कर रही हूँ। ये मैंने चुटिया बना लिया। इधर साइड भी हम बालों को गीला करके सेम ऐसे ही चुटिया बना लेंगे। तो मैं चुटिया बना के फिर से वापस आती हूँ। ये मैंने चुटिया बना लिया है और इसे हम रात भर ऐसे ही छोड़ देंगे और सुबह देखेंगे रिजल्ट कैसा मिलता है। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट। सुबह मिलते हैं और देखते कैसा रिजल्ट मिलता है हमें। सुबह हो गई है, मैंने नहा लिया है। अब मैं अपने हेयर खोल के दिखाती हूँ कि रिजल्ट कैसा आया है। मैं एक एक करके सारे चुटिया खोल लूँगी। रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा है। मैं सारे हेयर खोल के फिर से वापस आती हूँ। ये देखो रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रीटी लुक दे रहा है ना ये।
रिजल्ट काफ़ी बढ़िया आया ना। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय, टेक केयर।